दोस्तों आपको पता होगा समंदर की लहरों की आवाज किस तरह से होते हैं। अगर मैं आपको बताऊं, दुनिया में ऐसा एक मंदिर है जहां समंदर के लहरों की आवाज मंदिर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती है। तो दोस्तों हैरान मत होना, दोस्तों ये मंदिर ओडिशा के पुरी में स्थित श्री जगन्नाथ मंदिर है, जिसे जगन्नाथ धाम के नाम से भी जाना जाता है। जब आप इस मंदिर के अंदर प्रवेश करेंगे तब आपको समंदर के लहरों की आवाज सुनाई नहीं देगा। जब आप एक कदम मंदिर के बाहर आएंगे तब आपको लहरों की आवाज सुनाई देगा।